हेलो गाइस, आई होप आप सब अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। आज की हमारी रेसिपी है काढ़ा की, जो हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और हमें कोरोना से बचने में मदद करता है। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स ली गई है वो ईजिली घर पे अवेलेबल है, तो चलिए देखते हैं और इसकी बेनिफिट के बारे में भी जानेंगे। यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है लौंग, और ये रहा दालचीनी, ये है तुलसी के पत्ते, अजवाइन, सौंफ, 1 इंच अदरक, ये है काली मिर्च, बड़ी इलायची और ये छोटी इलायची, और ये रहा हमारा गुड़ और ये तेज पत्ता। अब हम सारी बेनिफिट्स को देखेंगे और उसके बाद हम देखते हैं कि इसे कैसे इजीली घर पे बनाया जा सकता है। और यहाँ पे सारे खड़े मसाले लिए गए हैं, आप पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये रहा लौंग, और इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये हमें कैंसर, लीवर और स्टोमक अल्सर जैसी बीमारियों से बचाता है, और ये सर्दी, खांसी, जुकाम जैसे बीमारियों में काफ़ी ज़्यादा कारगर सिद्ध होता है। दालचीनी में काफ़ी ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये हमें हार्ट डिजीज़, ब्लड शुगर प्रॉब्लम और डायबिटीज़ जैसे बीमारियों से बचाने में मदद करता है। तुलसी के पत्ते के औषधीय गुण तो सबको ही पता होते हैं। ये एक नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर है। एंटीबैक्टीरियल, वायरल एंड फंगल प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये हमें कई बीमारियों से बचाता है। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल एंड एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये कफ एंड कोल्ड में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। एयर फ्लो को इम्प्रूव करता है और हमारे के डाइजेशन में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सौंफ हमें अस्थमा, सांस लेने में प्रॉब्लम जैसी बीमारियों से बचाता है। ब्लड को प्यूरिफाई करता है, ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम में भी मदद करता है। अदरक में एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये सर्दी, खांसी, जुकाम में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। काली मिर्च में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन करता है और ब्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम में भी मदद करता है। बड़ी इलायची मुंह के छालों को ठीक करती है, सर दर्द में आराम दिलाती है, पाचन शक्ति बढ़ाती है और एसिडिटी को भी दूर करती है। हमने सारी बेनिफिट्स जान लिए, तो चलिए अब हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे जो हमने खड़े मसाले लिए हैं उसे हम सबसे पहले कूट लेंगे। तो एक एक करके मैं इसे ओखली में डाल रही हूँ। मसाले कूट चुके हैं, बिल्कुल बारीक नहीं कूटना है। ये देखिए सारे मसाले कूट चुके हैं। और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक पैन जिसमें आपको काढ़ा बनाना है, और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ 2 गिलास पानी। मसालों की क्वांटिटी जो हमने ली है इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लें। और यहाँ पे सारे कूटे हुए मसाले मैं ऐड कर दे रही हूँ। अब मैं इसे लो फ्लेम पे गैस पे रखूँगी, और यहाँ पे मैं ऐड की हूँ अदरक, यहाँ पे मैं ऐड की हूँ तेज पत्ता। तो इसे हम डुबो देते हैं पानी में, और बीच बीच में काढ़े को मिलाते भी रहें, और इसे लो फ्लेम पे ही उबलने दें, और इसे हम 15 मिनट तक उबालेंगे। और यहाँ पे मैं ऐड की हूँ तुलसी पत्ता, और ये देखिए काढ़ा थोड़ा उबलने लगा है। और यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है गुड़। आप इसे 15 मिनट तक उबालें।
और 15 मिनट के बाद ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। तो छन्नी की मदद से आप इसे ग्लास में निकाल लें। काढ़ा बिल्कुल बनकर तैयार है, तो आप ये काढ़ा ज़रूर ट्राई करें। और ये पीने में बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। गुड़ की वजह से ये मीठा भी लगता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमारी ये इम्यूनिटी के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी यू, बाय बाय।